हेलो दोस्तों, आप पोकलेनर ऑपरेटर के जॉब पे आना चाह रहे हो सऊदी अरब कंपनी में। आपको 1700 रियाल मिलेगा। इंडिया के बन जाएंगे 35 से 40 हज़ार। और 3 टाइम खाना मिलेगा। ओवर टाइम भी मिलेगा फ्रेशर को। और आज़ाद वीज़े पे आना चाह रहे हो 2500 रियाल मिलेगा। इंडिया के बन जाएंगे 55 से 60 हज़ार। ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वीडियो के लिए लाइक शेयर फॉलो करो दोस्तों।